जब भी तुम्हें देखता हूँ तो एक साउंड आता है मेरे दिल से, धक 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 धक। ये देखो इसको, नया लड़का राजू क्लास में आते ही साथ शुरू हो गया। बस एक तो पूजा बोलते आता नहीं है और दिल से निकाल रहा है साउंड, धक धक धक। सर को मालूम चलेगा ना तो गाल से निकालेंगे साउंड, भक भक भक। पूजा जा टीचर को बता दे। एक तो दिल से साउंड कभी भी धक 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 या भग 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 नहीं आता है। तुम थोड़ा पढ़ा करो। दिल से साउंड आता है लब डब लब डब। फर्स्ट हार्ट साउंड होता है लब, दूसरा होता है डब। मेरे दिल से तो लब लब ही साउंड आ रहा है, पता नहीं वो क्यों डब डब नहीं आ रहा। कितनी चीजी लाइनें मारता रहता है ये, पूरा फिल्मी है ये राजू। एक लप्पड़ लगा पूजा। लप्पड़ लगाने वाली बात नहीं बंटी। इसको सच बताऊं तो इसको मालूम ही नहीं है। इसने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ है बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन चैप्टर। इसको हार्ट साउंड के बारे में कुछ नहीं पता है, तो इसको बताना पड़ेगा, एजुकेट करना पड़ेगा कि लब लब नहीं होता है, लब डब होता है। चलो तुम ही बता दो, हम तो सीख लेंगे। एक बार तू क्लास के बाहर मिल, तू मेरी दोस्त को परेशान करा ना, बताता हूँ मैं तेरे कहाँ से साउंड निकालूंगा, तुझे भी समझ में नहीं आएगा। देखो बंटी और राजू, तुम फालतू की बहस मत करो। मैं बताती हूँ कि हार्ट साउंड कैसे बनते हैं। देखो, पहला हार्ट साउंड जो होता है वो होता है लब, LUBB लब। ये तुम LOV वाला लब मत समझना, ये है लब, LUBB। तो लब होता है जब हमारे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व बंद होते हैं, मिट्टल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व जब बंद होते हैं, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने को होता है तो पहला हार्ट साउंड आता है जो मिट्टल वॉल्व के और ट्राइकस्पिड वॉल्व के एक साथ बंद होने के कारण आता है। तो दूसरा साउंड डब कैसे आता है? तुझे बड़ा जानना है साउंड? पहले अपनी तो आवाज ठीक कर ले, लड़की जैसी आवाज है तेरी। बंटी प्लीज बार बार उसकी छेड़ मत करो, वो नया है ना क्लास में। देखो राजू, सेकंड हार्ट साउंड आता है जब हमारे वेंट्रिकल रिलैक्स करते हैं तो सेमिलुलर वॉल्व जो है वो बंद होते हैं। जो क्या होते हैं, जो एरोटिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व होते हैं, जब ये एक झटके से बंद होते हैं तो सेकंड हार्ट साउंड आता है डब। तो हमारे हार्ट में दो साउंड होते हैं, लब डब लब डब। लब होता है फर्स्ट साउंड, डब होता है सेकंड साउंड। तो एक बार मुझे बताओ कि पहला साउंड किससे आता है और दूसरा साउंड किससे आता है? मैं तो भूल गया, मैं तो तुम्हें देखते ही रह गया। देख पूजा, मैंने कहा था ना कि ये गधा है। देखो, पहला हार्ट साउंड आता है जब वेंट्रिकल कांटेक्ट करते हैं तो एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व जो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व जब बंद होते हैं तो पहला हार्ट साउंड S1 बनता है, जिसे लब कहते हैं। उसके बाद जब वेंट्रिकल रिलैक्स करते हैं तो उस समय एरोटिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व बंद होते हैं, तब सेकंड हार्ट साउंड बनता है S2, डब बनता है। चलो, कम से कम तुम ही सीख गए इसके बहाने। बंटी, इसको देखकर तुम्हारे अंदर जो है ऐसा लगा मुझे कि कोई विद्वान व्यक्ति जागृत हो गया है। तुम तो एकदम से होशियार हो गए हो। पूजा, इसे ही तो इनसिक्योरिटी कहते हैं। तू ये सोच कि तेरी बाहर सिक्योरिटी कौन करेगा स्कूल से निकलने के बाद? बंटी को तो बस झगड़े का बहाना चाहिए, उसका कोई काम नहीं, पढ़ने लिखने से कोई वास्ता नहीं, बस झगड़ा करना है। स्कूल के बाद इसको सिक्योरिटी मैं दूंगी, याद रख बंटी। ये दोस्त क्लास में नया आया है, थोड़ा मजाक किया है, लेकिन तू इसकी छेड़ नहीं करेगा। पूजा, जो तुम हार्ट साउंड बता रही थी, इसको सुनने का फायदा क्या है? ये बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं डॉक्टर्स के लिए। डॉक्टर्स स्टेथोस्कोप की मदद से हार्ट साउंड को सुन लेते हैं और यदि कोई भी एबनॉर्मलिटी होती है तो ये हार्ट साउंड बदले हुए आते हैं। जैसे कि हिसिंग साउंड आता है तो उनको लगता है कि वॉल्व में कुछ प्रॉब्लम है, फिर वो इकोकार्डियोग्राफी करते हैं। तो हार्ट साउंड जो होते हैं नॉर्मल, वो बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं हार्ट के वॉल्व की कंडीशन को जानने के लिए। और हाँ पागल, याद रखना, हार्ट एक पंप है, सिर्फ वो ब्लड को पंप करता है और हमारे पास डबल सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। हमारा हार्ट का राइट हिस्सा जो होता है वो बेसिकली पल्मोनरी सर्किट को कनेक्ट करता है और लेफ्ट हिस्सा जो होता है वो हमारी बॉडी के सिस्टमिक सर्किट को कनेक्ट करता है। तो पता
है कि नहीं पता है कि हार्ट से सप्लाई होती है लंग्स को, फिर लंग्स से वापस ब्लड हार्ट में आता है, फिर हार्ट से ब्लड जाता है बॉडी में, फिर बॉडी से लौट के आता है वापस से हार्ट में, ठीक है। तो डबल सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। तो हार्ट हार्ट दिल दिल ज्यादा मत क्या कर, ज्यादा फिल्में देखना कम कर दे। चलो चलो चलो, अब सराहने वाले फालतू बातें नहीं करते, पढ़ाई पे फोकस करते हैं। चलो अच्छे से पढ़ेंगे तो अच्छा होगा।